और मेरे भाई मेरे बहनों जो अभी ये वीडियो देख रहे हैं, बहुत ही मैं खुश हूँ और आपको बताना चाहता हूँ मैं बहुत मतलब खुश हूँ, एक्साइटेड भी बहुत हूँ मैं। और एक ऐसी चीज़ जो जिससे हमारा चर्च चलता है, हमारा चर्च में बहुत उसका यूज़ होता है। साथ में ऐसी चीज़ जिसमें से पब्लिक मतलब पूरा पब्लिक इशारा देने वाला ये चीज़ है, जो इशारा दे इस चीज़ से, जो चीज़ में दिखाने वाला आपको, उस चीज़ से पूरा पब्लिक नाचती है, उस चीज़ से पूरा पब्लिक कंट्रोल में आती है और इमोशंस भी इस चीज़ से बाहर आते हैं। ऐसा चीज़ जो हम जानते हैं बहुत पहले के टाइम से ये है, मतलब अगर आप पढ़ेंगे उत्पत्ति उसका 4 अध्याय और 21 वचन, तो सबसे पहला म्यूजिशियन युबाल हम देखते हैं। तो म्यूजिक ऐसी चीज़ें मेरे भाई मेरे बहनों जिससे हम इंसान के इमोशंस, इंसान के बिहेवियर मतलब बर्ताव कैसे करते हैं वो कंट्रोल कर सकते हैं। और ऐसे एक चीज़ प्रभु के कृपा से हमें मिले मेरे भाई और बहनों। और ये चीज़ बस मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए तो है ही है, पर ये आपके लिए भी, जो चर्च के हमारे लोग हैं, ये हमारे इंजॉयमेंट के लिए, प्रभु के साथ जुड़ने के लिए एक हमारा सहारा है, प्रभु की आराधना करने के लिए एक सहारा है। और ये चर्च चलाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आइए मैं आपको वो चीज़ दिखाने वाला हूँ, और वो चीज़ जो मैं आपको बता रहा था ये आपके सामने है। और ये चीज़ आप देख सकते हो कि हमारे चर्च में एक नया मेंबर ऐड हो गया है। शायद इसमें जानने हैं, तब भी एक नया मेंबर आपके सामने पेश करता हूँ, हमारा नया कीबोर्ड कॉर्क PA5X। और ये लेटेस्ट मॉडल है जो मार्केट में आया मेरे भाई बहनों। और प्रभु ने ये इंडिया में कौन सा भी चर्च में जाइए ये आपको नहीं मिलेगा, पर ये प्रभु की मतलब प्रभु को धन्यवाद देना चाहिए मेरे भाई बहनों कि ये हमको जो एक्ट फाउंडेशन के हम जो लोग हैं, हमको प्रभु ने इतना अच्छा ये तोहफा दिया है, गिफ्ट दिया है कि हम उसकी आराधना कर सके मेरे भाई बहनों। और जब पास्टर भी ने मतलब जो हमारी फैमिली है, जब उन्होंने शुरुआत की थी, उनके पास इतने महंगे महंगे इंस्ट्रूमेंट्स नहीं थे मेरे भाई बहनों। आपको मतलब थोड़ा अजीब लगेगा, इतने हमारे अच्छे से बजाने वाले पास्टर रेवरेंड डॉक्टर विनय दुबे बॉटल्स पे बजाते थे। और जो मेरी दादी है सिस्टर रेखा दुबे, वो गाना गाती थी, और मेरे पिताजी पास्टर विनय बॉटल्स पे बजाते थे। ऐसे धीरे धीरे फिर उनके पास नए नए इंस्ट्रूमेंट आते गए, फिर तबला, फिर ऐसे गिटार, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स हमारे घर में ऐड होते गए। फिर मेरे भाई बहनों हमने 2011 के जो हमारा कैंप था उसमें हमने एक कीबोर्ड लिया कॉर्क PA500, उस टाइम का लेटेस्ट था। तो मुझे याद है 2018 में हमने और एक कीबोर्ड लिया कॉर्क का ही हायर वर्जन कॉर्क PA700, उस टाइम का वो लेटेस्ट था। और अभी 2023 को रिलीज जब हुआ था ये कॉर्क PA5X, अभी ये हमारे पास आ चुका है। सच में मेरे भाई बहनों ये साल अनादर लेवल जाने का साल है और हमारी शुरुआत हो चुकी है। आइए इस अद्भुत इंस्ट्रूमेंट का हम अनबॉक्सिंग करेंगे। और आपके सामने ये पेश है कॉर्क PA5X। और आइए इसको और हम खोलेंगे। इस नए मेंबर को अभी आपने देखा है, तो आइए इस नए इंस्ट्रूमेंट को हम ऑन करते हैं और इसका जलवा मैं आपके सामने पेश करूंगा। और यह कीबोर्ड स्टार्ट हो रहा है, आप देख सकते हो। और एक नया मॉडल है और इसमें बहुत नए नए एडवांस सिस्टम डाले हैं और लेटेस्ट कीबोर्ड है ये। 2023 को ये कीबोर्ड आया था। आइए मेरे भाई बहनों इस कीबोर्ड का हम जलवा देखेंगे।
बहनों, ये तो बस थोड़ा सा ट्रेलर आपको दिखाया इस कीबोर्ड का। इस कीबोर्ड से और हम जलवा करने वाले हैं, और जैसे अभी जो बजाया, अब तो हाजिर होकर अपना जलवा दिखा। तो सच में इस कीबोर्ड से हम उस परमेश्वर को पुकारेंगे और ज़रूर परमेश्वर आकर अपना जलवा हमें दिखाने वाला है। तो आशा है कि आपको बहुत अच्छा, आप भी बहुत खुश और आनंदित होंगे कि इतना अच्छा कीबोर्ड प्रभु ने हमको दिया है। और एक कीबोर्ड मिलना बहुत मुश्किल है मेरे भाई बहनों, पर प्रभु ने हमको दिया है। पैसे भी हमारे पास नहीं थे, पर आप जानते हैं जब प्रभु के लोगों को कुछ इच्छा होती है तो प्रभु ज़रूर उनको वो चीज़ देता है। और इतना अच्छा कि फायर कैंप से पहले, फायर कैंप 2024 से पहले हमको एक कीबोर्ड मिला है। और कुछ प्लान में नहीं था, बस कुछ 1-2 दिन पहले हमने प्लान किया था कीबोर्ड। आप बोल सकते हैं वेडनेसडे को हमने प्लान किया और फ्राइडे को एक कीबोर्ड यहाँ पे आ चुका है मेरे भाई बहनों, और बहुत ही अच्छा लग रहा है। और शायद इसके बाद और नए नए मॉडल आएंगे। पर मेरे भाई बहनों, ये जो पल है, सच में प्रभु के नाम को धन्यवाद देना चाहिए कि ये पल जो प्रभु ने हमको दिखाया, इतना सुंदर कीबोर्ड प्रभु ने दिखाया। और जो टॉप के ब्रांड के कीबोर्ड है, प्रभु ने हमको वो दिया है। और मेरे भाई बहनों, सच में प्रभु को हमने हर एक ने धन्यवाद देना चाहिए। और ये एक प्रॉपर्टी प्रभु ने हमको दी, इसलिए प्रभु के नाम को मैं धन्यवाद देता हूँ। आशा है कि आपको बहुत ही आनंद महसूस हुआ होगा मेरे भाई बहनों ये नया कीबोर्ड देखकर। प्रभु आपको आशीष दे। हम जरूर इस कीबोर्ड का आनंद प्रभु के मंदिर में हम जरूर लेंगे, एंजॉय करेंगे, उसके मौजूदगी में हम खो जाएंगे। प्रभु हर एक को आशीष दे।